वैसे तो आई एम गॉड्स फेवरेट चाइल्ड, पर मेरा और बारिश का कुछ खास अच्छा बन नहीं पाता। वो एग्जैक्टली तभी बरसता है जब नहीं बरसना चाहिए। बट देन हु एम आई टू डिसाइड? क्योंकि सच तो ये भी है कि बारिश की वजह से मेरे प्लान्स बहुत अच्छे लग रहे हैं, क्योंकि धूप अचानक से बहुत बढ़ रहा था और ये टेम्परेचर बिल्कुल बैलेंस हो गया है। स्प्रिंग टेम्परेचर वापस आ गया है, नए लीव्स आ रहे हैं और ओवरऑल गार्डन बहुत जिंदा जिंदा लग रहा है। आज हार्वेस्ट में भी टोमेटो, लाल साग, धनिया, कड़ी पत्ता के साथ साथ स्ट्रॉबेरी भी मिला है। सो वेरी हैप्पी।